सो दिस आर द टच पैनल्स जो मोबाइल टच करने के लिए। अब ये कितना टाइम चलता है पता नहीं। या गुड टू हैव फीचर। सो प्राइसिंग ऑफ द ग्लव्स इज़ अराउंड 1000 रुपीज़ पर फ्लिपकार्ट पे मुझे ये 2400 में मिले। सो गुड डील। वैसे भी आई वॉज टेकिंग द रॉयल एनफील्ड ग्लव्स, बट अच्छा है ये मिल गए सेम प्राइस में। उससे भी थोड़ी एक्स्ट्रा कॉस्टिंग पड़ी मुझे जो मैं लेना चाहता था उससे। या बट इट्स गुड। तो वेंटिलेशन प्रोवाइड किया है एक्सॉर ने इस ग्लव्स में और सुपर। अभी तो गुड टू है फीचर जो इस सेगमेंट में नहीं है, दैट वाज अ कार्बन फाइबर। तो आप देख सकते हैं इसमें कार्बन फाइबर लगा हुआ है। तो इस सेगमेंट में तो है ही नहीं कार्बन फाइबर किसी में। सेकेंड दे विल से दे आर सेइंग कि लेदर ग्लव्स बोट मटेरियल यूज़ किया है, तो वेंटिलेशन इज़ मच नीडेड फॉर दैट। तो वेंटिलेशन इज़ गुड। इनसाइड एकदम मुझे फील हो रहा है कि या हवा आ रही है, वेंटिलेटेड हो रहा है बिकॉज ऑफ दिस वेंट्स। सेकेंड मैन या केवलर बैक गुड। अभी डाउट है मुझे कि 3000 में लेदर देना, गोट लेदर क्या से, बट आई डोंट नो क्या है क्या नहीं है। सेकेंड कार्बन फाइबर दिया है तो ऑफकोर्स यार कॉस्ट तो बढ़ेगी उसकी। तो किधर ना कॉम्प्रोमाइज़ किया है नहीं। सो आई चूज द वाइट कलर, वाइट एंड ब्लैक, बिकॉज या माई बेबी शी इज ऑल्सो इन वाइट कलर। यार सो गुड। मुझे फील हो रहा है कि यार अभी तक मैं यूज टू नहीं हूँ ग्लव्स से, ये टाइम लगेगा बट यस दे आर गुड। अभी इसमें और एक फीचर है कि इसमें रिफ्लेक्टर्स है, तो या काम तो आ सकते हैं कभी भी इन नाइट टाइम। बिग डिफरेंस राइडिंग विथ ग्लव्स एंड राइडिंग विदाउट अ ग्लव्स। जो मुझे फील हो रहा है द वाइब्रेशंस ऑफ माई बाइक दे आर हॉरिबल। बाइक टू मच वाइब्रेट होती है बट अभी मुझे इतनी वाइब्रेशंस लग नहीं रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं बाइक चलाते टाइम में ग्लव्स पहन के बाइक चलाने वाला। कहाँ पे जा रहे हो? ऑन रॉन्ग वे। सो ओके, I talk everything about these gloves. If anything इमेज में सबटाइटल्स में दे दूँगा एंड ऑल, कुछ तो कर लेंगे हम। यस बट या इफ एनीवन sorry, if anyone asks me should he buy this should he buy his gloves, so I just recommend yes, go and buy. तो इफ़ आपका बजट है अराउंड 3000 रुपीज़, बिकॉज पता नहीं प्राइस में बड़ी मुझे सेल में मिले तो बहुत सस्ते में मिल गए, बट कॉस्टली भी मिल सकती है सेम ग्लव्स। तो प्राइस का कुछ बोल नहीं सकते। एंड सेकेंड द बिग थिंग, एक्सोर वेंचुरा, आई होप आई प्रोनाउंस वेल, सो दे ऑल्सो कॉस्ट अराउंड 4000 रुपीज़। यस, अराउंड 4000 रुपीज़ ए कॉस्ट। तो उसमें प्रोटेक्शन वो दिया है, वो टाइटेनियम का दिया है। तो या दैट इज़ ऑल्सो ग्रेट डील। फ्लिपकार्ट पे वो मुझे अराउंड 3000 रुपीज़ में थे, लेकिन आई डोंट नो कि मैं ग्लव्स मतलब बाइक राइड्स मेरी इतनी होगी नहीं होगी। सो फर्स्ट टाइम मतलब लेदर ग्लव्स था, तो आई जस्ट गो फॉर दिस what exhaust tracker, and yes, they seem pretty good. और आगे देखते हैं, अभी तो यूज़ तो हो गई है ग्लव्स, तो यस आई
थिंक इट्स मतलब परचेज मेरा बहुत अच्छे से हो गया ये वाला। यहाँ मतलब पैसे डाले तो मैंने ऐसा लग रहा है कि मैंने सही जगह पे डाले। सो होप यू गाइस लाइक दिस वीडियो एंड चलो बाय। वीडियो बंद कर GoPro ऑफ करना है एंड बाय बाय। राइड सेफ एंड टेक केयर एंड वेयर द मास्क एंड